तो हेलो इन्वेस्टर गाइस, मेरा नाम है अमन एंड स्वागत है आपका हमारे चैनल की टेक में। तो गाइस यार, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने बैकग्राउंड का नॉइज रिमूव कर सकते हैं। तो यार, आप जब भी ऑनलाइन क्लास लेते होंगे या फिर कोई मीटिंग आप अटेंड करते हो तो आपको डर लगता होगा कि यार आपके माइक चालू करने पे कि आपकी घर की ये कोई बैकग्राउंड नॉइज आ नहीं जाए, टीचर तक पहुंच नहीं जाए। तो यार, ये डर तो सबको ही लगता है, तो इस डर को दूर करते हैं। और मैं एक ऐसे सॉफ्टवेयर के बारे में बता रहा हूँ यार, ये पीसी में जिसके वजह से आपको बैकग्राउंड नॉइज नहीं आएगी। और दूसरी बात, ये एकदम फ्री है। ओके, तो गाइस मैं चिंता मत करो यार, मैं इनवीडिया के बारे में नहीं बता रहा यार। एक इनवीडिया आरटीएक्स वॉइस है, वो भी काफ़ी बढ़िया सॉफ्टवेयर है, पर इसमें काफ़ी कंप्लेंट्स आती है। तो कोई नहीं, हम दूसरे सॉफ्टवेयर लाए हैं उसका अल्टरनेटिव। ओके, तो गाइस स्टार्ट करते हैं यार बिना किसी देरी के। तो गाइस सबसे पहले यार आपको अपने किसी भी ब्राउजर में जाना है, जो भी ब्राउजर आपके पास है एज यूजुअल। और मैं गया गूगल क्रोम पे, एंड गूगल क्रोम पे जाने के बाद आपको वहाँ पे सर्च करना है जी हाँ, क्रिस्प। यहाँ समझ में आएगा नीचे क्रिस्प सॉफ्टवेयर डाउनलोड पर क्लिक कर दो। तो पहली जो वेबसाइट खुलेगी उस वेबसाइट का आपको सिंपली डाउनलोड कर देना। तो ये नहीं है, ये तो ऐड है। तो जैसे कि पहली वेबसाइट खुली, अपने पहली वेबसाइट पर क्लिक किया और बस बेसिकली यहाँ सिंपली डाउनलोड ऑप्शन है, वहाँ से आप डाउनलोड कर दो। मैं डाउनलोड कर चुका हूँ, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है डाउनलोड करने में। आप जैसे डाउनलोड कर दोगे तो नीचे आ जाएगा डाउनलोड। ओह, इतना ठीक है। तो डाउनलोड होने के बाद आपने सेटअप इंस्टॉल कर लिया। यार इंस्टॉल करने के बाद फिर मैं आपको बताऊँ क्या है। इंस्टॉल करने के बाद यार आपको ईमेल एड्रेस पूछेगा, आपको बेफिक्र भर देना यार, अपने ईमेल एड्रेस और पासवर्ड भर देना। फिर वेरिफिकेशन मांगेगा और वेरिफिकेशन आएगी आपकी ईमेल आईडी पे। ओके, तो ईमेल आईडी पे वेरिफिकेशन कर देना। इसके लिए तो काफ़ी इजी काम है वेरिफिकेशन करना। उसके बाद आपको नीचे राइट कॉर्नर पे एक एरो दिख रहा होगा, एरो पे जाना है और यहाँ पे क्रिस्प इसको चालू कर लेना। अगर आपका चालू नहीं है तो यहाँ पे इधर आपके डेस्कटॉप पे भी क्रिस्प आ जाएगा, आप इस पर क्लिक करके चालू कर सकते हैं। यार मैं तो अभी क्रिस्प पे ही रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, और बल्कि मेरे बैकग्राउंड में बहुत सारी नॉइज आ रही है, पर यार आप तक नहीं पहुँच रही है क्योंकि ये सारा क्रिस्प का ही कमाल है। तो भाई इसको ओपन करते हैं यार। ओपन करते हैं, मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ, आपको दिखा देता हूँ। ये देखो आपको यहाँ पे दिख रहा है, मेरा आपको यहाँ पे दिख रहा है कि कैसे मेरी वॉइस यहाँ पे आपको दिख रही है, कैसे ऊपर नीचे हो रही है। मतलब मेरी एकदम क्लियर वॉइस अब तक आ रही है, वो सब क्रिस्प पे दिख रही है। पर गाइस यार, ये आपको फ्री मिला है तो ऐसा कोई डिसएडवांटेज तो होगा। ये डिसएडवांटेज ये है इसका कि यार इसको सिर्फ हम 120 मिनट 3 मिनट मिलता है अपन को, 120 फ्री मिनट। हम इसको बस 120 मिनट यूज कर सकते हैं। मतलब हम 120 मिनट एक हफ्ते के अंदर 7 दिन के अंदर में 120 मिनट बिना किसी नॉइज और डिस्टर्बेंस को रिकॉर्ड कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन क्लास के टाइम में बोल सकते हैं। तो कहीं यार आप सोच रहे हैं हम कैसे करें। तो कहीं जैसा अगर आपको जब नहीं बोलना होगा आपको ऑनलाइन क्लास में, तो नीचे इस एरो पे क्लिक करके यहाँ से अगर आप इस पर टैप कर दोगे तो बंद हो जाएगी आवाज़, और यहाँ से रिमूव नॉइज को भी बंद कर दिया। और जैसा अगर आपको जब बोलना होगा तब आप वापस नीचे एरो पे क्लिक करके और एज यूजुअल चालू कर सकते हो। तो कहीं आपको नीचे यहाँ पे मेरे मिनट दिख रहे होंगे यार, ये मिनट रिमेनिंग बचे हैं। तो यार इसका टाइम आपको भी दिखेगा, है ना। तो बेसिकली और हमेशा अपडेट हो जाएगा, मतलब अपडेट तो मतलब वापस आपके पास 120 मिनट आ जाएंगे हर एक हफ्ते बाद। तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और भाई काफ़ी क्लियर ऑडियो दिखता है यार, काफ़ी क्लियर, तो कोई दिक्कत आएगी। तो भाई कैसी लगी यार आपको ये, और इसका आपको ट्रेलर चाहिए तो ट्रेलर आप सुन ही रहे हो यार, मेरी बिल्कुल नॉइज नहीं आ रही आप तक, और बस मेरी आवाज़ आ रही है। बाकी मेरे घर के अंदर भी किसी को काम चल रहा है यार, इसकी आवाज़ तक नहीं आ रही। तो कैसा लगा आपको सॉफ्टवेयर जरूर बताना है। और वीडियो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, चैनल पे नहीं आया तो सब्सक्राइब करो यार, लाइक बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलना। तब तक के लिए बाय बाय।